सुमित्रानंदन पंत जी की कविता ग्रामश्री। श्री फैली खेतों में दूर तलक मखमल की कोमल हरियाली लिपटी जिससे रवि की किरणें चांदी की सी उजली जाली तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरित रुधिर है रहा झलक श्यामल भूतल पर झुका हुआ नभ का चिर निर्मल नील फलक रोमांचित सी लगती वसुधा आई जौ गेहूं में बाली अरहर सनई की सोने की किंकिनिया हैं शोभाशाली उड़ती भीनी तैलाक्त गंध फूली सरसों पीली पीली लो हरित धरा से झाक रही नीलम की कली तीसी नीली रंग रंग के फूलों में रिलमिल हंस रही सखियां मटर खड़ी मखमली पेटियों से लटकी छीमियाँ छिपाए बीज लड़ी फिरती हैं रंग रंग की तितली रंग रंग के फूलों पर सुंदर फूले फिरते हों फूल स्वयं उड़ उड़ वृंदों से वृंदों पर अब रजत स्वर्ण मंजरियों से लद गई आम्रतरु की डाली झर रहे ढाक पीपल के दल को उठी कोकिला मतवाली महके कटहल मुकुलित जामुन जंगल में झरभेरी झूली फूले आड़ू नींबू दाड़िम आलू गोभी बैंगन मूली पीले मीठे अमरूदों में अब लाल लाल चित्तियां पड़ी पक गए सुनहले मधुर बेर अमली से तरु की डाल जड़ी लह लह पालक मह, मह धनिया, लौकी ओ सेम फली फैली मखमली टमाटर हुए लाल मिर्चों की बड़ी हरी थैली बालू के सांपों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती सुंदर लगती सरप छाई तट पर तरबूजों की खेती अंगुली की कंघी से बगुले कलगी संवारते हैं कोई तिरते जल में सुरखाब पुलिन पर मगरौठी रहती सोई हसमुख हरियाली हिम आतप सुख से अलसाये से सोए भीगी में की तारक स्वप्नों में से खोए मरकत डिब्बे सा खुला ग्राम जिस पर नीलम नभ आच्छादन निरुपम हिमांत में स्निग्ध शांत निज शोभा से हरता जन्मन निरूपम हिमांत में स्निग्ध शांत निज शोभा से हरता जन्मन